गोंडा जिले के तारबगंज तहसील में लगातार हो रही बारिश का तांडव बढ़ता ही जा रहा है। 3 दिन से निरंतर हो रही बारिश की वजह से लोगों का घर से निकलना मुश्किल हो गया है तथा उनके आने जाने में बाधा उत्पन्न हो रही है। तरबगंज के ग्राम सभा परिषदा में स्थित पोखरा गांव में एक तालाब है जिसमें बारिश होने की वजह से जलस्तर काफी ऊपर आ गया है तथा तालाब के किनारे जो मार्ग है उस पर पानी का भराव ज्यादा हो गया है जिससे आवागमन ठप हो गया है। तालाब के पास ही स्थित मां भवानी का मंदिर जिसमें पानी घुस गया है। गांव के चारों तरफ पानी ही पानी नजर आ रहा है। गांव के रहने वाले प्रदीप दुबे का कहना है कि अगर इसी तरह बारिश होती रही तो पानी गांव में घुस जाएगा जिससे ग्रामीण लोगों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है।